Wasim, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट आपका रिंगटोन म्यूजिकल। दोस्तों मैं आपके लिए कोई न्यू वीडियो लेके आ चुका हूँ। दोस्तों मेरे को कमेंट आता है वसीम नाम का इंट्रो बनाना, तो मैं वसीम नाम का इंट्रो लेके आ चुका है। अगर आप फर्स्ट टाइम आए तो अंत तक बनाना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का इंट्रो चाहिए था, मैं वो कमेंट करके बता देना। या आपको अपनी फैमिली का या अपनी जेब का वो किसी भी नाम का इंट्रो चाहिए था, मैं वो कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का इंट्रो जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँगा, आपको इंट्रो सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो मैं वो कमेंट करके बता दें। मैं आपको बता दूँगा इंट्रो क्या सेट कर सकते हो अपने फ़ोन में। अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इसे क्या कर जब हम वीडियो लेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन होगी, फिर वहाँ जाके अपने नाम का इंटर्न इसलिए डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। दोस्तों अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है डाउनलोड करने में तो मैंने डिस्क्रिप्शन चैनल की लिंक दे रखा है, वहाँ जाकर अपने नाम का इंटर्न इसलिए डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। अभी तक हमें को इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन देखा कर। यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो हमें को इंस्टाग्राम पर मैसेज कर दो, वहाँ मेरी ढेर सारी बातें रहेगी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टाटा बाय बाय, ख्याल रखो। Wasim, please pick up the phone. Wasim, please pick up the phone. Wasim, please pick up the phone. Wasim, please pick up the phone.